हे गाइस, वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। आज के इस वीडियो में मैं आपको 30 प्लस ब्यूटीफुल साउंड इफेक्ट प्रोवाइड करने वाला हूं, जिसे आप यूज करके आप भी अपने YouTube वीडियो को और भी ज़्यादा इंटरेस्टिंग बना सकते हो। यहां पर सारे साउंड इफेक्ट गाइड फ्री है। वीडियो में लाइक दिस इस टाइप के साउंड इफेक्ट आपको मिलने वाली है और इन सभी साउंड इफेक्ट का डाउनलोड लिंक भी मैं आपको इस वीडियो में प्रोवाइड करने वाला हूं। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको डाउनलोड लिंक मिलने वाली है, सो वीडियो के एंड तक बिल्कुल भी मिस मत करना। एंड हर साउंड इफेक्ट प्ले होने के वक्त स्क्रीन पर उसका नाम शो होगा। आपको जो साउंड इफेक्ट चाहिए उसका नाम आपको नोट कर लेना है, जिससे डाउनलोड करने वक्त उसे साउंड इफेक्ट को ढूंढने में आपके लिए आसान होगा। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो अभी हमने सारे साउंड इफेक्ट प्ले कर लिया है। इनमें से कौन सा साउंड इफेक्ट सबसे अच्छा लगा है कमेंट करके ज़रूर बताना। एंड अभी हम बात करेंगे साउंड इफेक्ट के डाउनलोड के बारे में। तो अभी आपको सिंपली इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाना है, फिर वहां पर आपको एक लिंक मिल जाएगी साउंड इफेक्ट करके। उस लिंक पे आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप वहां पे क्लिक करेंगे आपके स्क्रीन पे सभी साउंड इफेक्ट के ऑडियो फाइल्स शो हो जाएगी। यहाँ से आप इन सभी साउंड इफेक्ट को प्ले करके इसे इजीली से डाउनलोड कर सकते हो। और हाँ, वीडियो को लाइक कर देना और साथ ही ऐसे YouTube रिलेटेड भी हेल्पफुल कंटेंट पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद।